ओ माय गॉड, एक्सीडेंट। ओ माय गॉड, इतना बड़ा एक्सीडेंट हुआ है, रोड पे मांस वगैरह पड़े हैं, बहुत बुरा लग रहा है। ऐसा लग रहा है कोई गाड़ी टक्कर मारा है। पंद्रह महीने का लड़का था और ट्रक वाले ने मार दिया टक्कर। कितना बुरा लगा होगा यार। लगा पहचाने नहीं था, कहाँ गया? तो फाइनली पेट्रोल डला चुके हैं और अभी निकल रहे हैं बस्ती के लिए, तो चलते हैं। ऑल राइट गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो अभी निकल चुके हैं बस्ती के लिए, करीब अराउंड 200 किलोमीटर आज फिर से राइड करना है, वापस उसी रोड से जाना है जिस रोड से आए थे। और पिछला ब्लॉग आप लोगों ने काफ़ी पसंद किया तो उसके लिए थैंक यू। और अभी बस्ती जाएंगे, फिर वहाँ से जैसा कि आप लोगों को मैं पिछले वीडियो में बता चुका हूँ, वहाँ से मैं अपना लॉन्ग राइड स्टार्ट करने वाला हूँ। तो मैं अपना घर से लॉन्ग राइड स्टार्ट करूँगा। और बाइक की सर्विस वगैरह हो गई है, हेलमेट लेना था हेलमेट ले लिया है, राइडिंग जैकेट नहीं ले पाया बिकॉज साइज की वजह से साइज वगैरह नहीं मिल पाया जो मैं लेना चाह रहा था, बट कोई नहीं, नेक्स्ट टाइम ले लेंगे। और अभी फिलहाल जैकेट का नहीं सोचेंगे, अभी बस्ती पहुंचेंगे और 200 अराउंड है, तो 200 तो हम ऐसे डिंग करते हुए पहुंच जाएंगे। तो देखो वहाँ गोरखपुर 253 किलोमीटर दिखा रहा है। तो अब होती है हमारी असली राइड स्टार्ट। तो फाइनली वी रीच सफेदाबाद। और ये रहा बसहराबाद। और ये रहा पलहरी। और ये रहा प्रतापगंज। और ये है दादरा, ये दादरा जगह है। और ये है सफदरगंज। और बस्ती यहाँ से 156 किलोमीटर और दूर है, तो चलते हैं। और ये रहा हमारा पहला टोल प्लाजा। इसके बाद एक और टोल प्लाजा है। तो ये रहा छंदावल। और ये था लालपुरवा। और ये रहा गौरवा। और ये रहा अमरगंज।
ये रहा भगवानपुर और ये रहा चंदौली। और ये था मथुरा का पूरा। तो ये रहा बेगमगंज। और ये रहा मोहाली। तो ये रहा दूसरा टोल प्लाजा अब तक का। और ये रहा अयोध्या। तो ये रहा तीसरा और आखिरी टोल प्लाजा इस ट्रिप का। एंड छावनी पहुंच चुके हैं। ओ माय गॉड, एक्सीडेंट। ओ माय गॉड, इतना बड़ा एक्सीडेंट हुआ है। रोड पे मांस वगैरह पड़े हैं, बहुत बुरा लग रहा है। ऐसा लग रहा है कोई गाड़ी टक्कर मारा है। कौन लड़ा है बाबा? ट्रक लड़ाई। भाग गया क्या ट्रक हुआ? 15 महीने का। 15 महीने का? तो कैसे रोड पे आ गया 15 महीने का लड़का? हाँ, कैसे रोड पे आ गया 15 महीने का लड़का? पंद्रह महीने का लड़का था और ट्रक वाले ने मार दिया टक्कर। कितना बुरा लगा होगा यार, कितना ज्यादा सीरियस। सच में मैं बोल नहीं पा रहा हूँ, मुझे इतना दुख हो रहा है यार, मैं बोल नहीं पा रहा हूँ। प्लीज आप लोग भी, अगर रोड के किनारे आप लोग का हाईवे के किनारे घर हो, अगर आपके छोटे बच्चे हो तो उनका ध्यान रखें जरूर। छोटे बच्चे इधर उधर दौड़ते रहते हैं और ट्रक वाला कुचल दिया है। बहुत यार, बहुत दुख हो रहा है, सच में बहुत दुख हो रहा है, बहुत बुरा फील हो रहा है उस बच्चे के लिए। और प्लीज आप लोग भी गली वगैरह में, रोड वगैरह पे बहुत नॉर्मल स्पीड पे राइड किया करिए, बहुत नॉर्मल, और बहुत केयरफुल रहा करिए। मान लीजिए गलती से कोई सामने आ भी जाता है तो आप इतनी कैपेसिटी रखिए कि आप कंट्रोल कर लीजिए, उसको चोट ना पहुंचे। आप इस तरीके से राइड करने की कोशिश करिए, तभी एक्सीडेंट वगैरह बचे जा सकते हैं, एक्सीडेंट रोका जा सकता है। हालांकि कोशिश दोनों तरफ से होनी चाहिए, लेकिन अगर एक तरफ का भी कोशिश करता है तभी काफ़ी हद तक एक्सीडेंट वगैरह रोके जा सकते हैं।
तो प्लीज़ अपना ख्याल रखिए। मैं बस यही चाहता हूँ, अपना आप लोग ख्याल रखिए और हमेशा राइड सेफ और ध्यान से रोड पे चलिए, रोड क्रॉस करिए ध्यान से और हेलमेट वगैरह यूज करिए प्रॉपर और स्लोली चलाइए। मैं कभी भी फास्ट आप लोग को सजेस्ट नहीं करूँगा राइड करने के लिए, कभी भी ऐसा एडवाइस नहीं दूंगा। अगर मैं चलाता भी हूँ फास्ट तो आप प्लीज़ कभी भी कॉपी मत किया करिए। मैं काफ़ी टाइम से चला रहा हूँ और रेस वगैरह भी एक दो बार किया है, मतलब ऑर्गेनाइज जो होता है KTM की तरफ से उसमें, तो मेरा एक्सपीरियंस है करीब इस बाइक के साथ 2-2.5 साल का। तो मैं उस हिसाब से चलाता हूँ और हमेशा जहाँ रोड खाली रहता है वहीं कोशिश करता हूँ तेज चलाने का। बाकी सिटी वगैरह में नॉर्मल चलता हूँ। तो आप लोग भी प्लीज़ केयरफुल रहिए और मैसेज लोगों तक भी पहुँचाइए कि वो लोग भी केयरफुल रहे। तो चलिए अब सीधे बस्ती में ही मिलते हैं। वैसे बस्ती आ गया है, हमारा 12 मिनट का जो वीडियो था वो कंप्लीट होने ही वाला है। हम बस्ती में एंट्री ले चुके हैं। बस्ती जिला ही है, हरैया जगह का नाम है। तो आप लोग केयरफुल राइड करिए हमेशा, यही बोलूँगा। तो चलिए अब बस्ती पहुंच चुके हैं, अब इस वीडियो को एंड करते हैं। और बहुत बुरा फील हो रहा है तो मैं कुछ बोल भी नहीं पा रहा हूँ, तो अब इस वीडियो को यही एंड कर देते हैं और प्लीज़ राइड सेफ एंड स्टे सेफ। सो तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो शेयर करिए ताकि लोग अवेयर हो, लोग थोड़ा केयरफुल बने और आप लोग भी केयरफुल रहिए। तो तब तक के लिए बाय। कभी घर से सबके डर से खुद से लड़ते रहता था जी भर मेरे वर्से स्टार्टिंग हो जेम्स काफी अरसे से छुपा भीतर झगड़ा काफी टूटे कांची मेरा दुश्मन था वो या टीचर हो गया राजी बन गया साथी जब से बागी बन गया और नेट